हम दोनों को कौन सी प्रॉब्लम है? हम किस लिए ये करते हैं? हम हाँ, बीमार हैं। बीमार है। आप बीमार हो? हाँ, तो क्या है यहाँ पर क्या कौन सी बीमारी है आपको? मुझे जरासीम। टॉन्सिल्स। आपके टॉन्सिल्स है ना? हाँ, टॉन्सिल्स है, हुरैन के टॉन्सिल्स है और मेरे भी टॉन्सिल्स है। तो हम टॉन्सिल्स के इन्फेक्शन को कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए क्या करते हैं? यूज करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? ये गार्गल। गार्गल करते हैं। और ये इसमें क्या क्या हमने डाला हुआ है गार्गल में, पानी में? पल्ले। हाँ, हावरा। हावरे। नहीं, हावरे नहीं। हावरे और बलसो और नमक। साल्ट। ना, साल्ट। तो हमने इसमें हौरे और साल्ट डाला हुआ। पर ये हौरा को पति पटकरी के पटकरी पटकरी क्या कहते हैं उर्दू में, कुछ कहते हैं। तो वो डाले पता हुए। नहीं हाँ, ऐसे कि इसे क्या कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? तुम्हें पता नहीं है किसको क्या कहते हैं? क्या? पटकरी पटकरी। हौरे को उर्दू में क्या कहते हैं? पटकली। हाँ। तो अभी हम शुरू करते हैं। हमने शुरू किया हुआ है ऑलरेडी, बस अभी इसको हम फिनिश करते हैं। ठीक है हुरैन, तुम करो। हुरैन, ठीक है। करो शाबाश। वेरी गुड। हाँ, वेरी गुड। अभी मैं भी करता हूँ, ठीक है। को कहना यहाँ अब सर्दी का मौसम है तो मुझे पूरी दुनिया को कहना। हाँ, तो अभी हम दोनों जो है वो कर रहे हैं गार्गिल। और हुरैन, तुम किसी को कुछ मैसेज देना चाहती हो कि ये गार्गिल ज़रूरी है कि नहीं, क्यों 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 करना चाहिए? इसलिए क्योंकि सर्दी का मौसम है और हमें इस पूरी दुनिया के कहना चाहिए कि जब रात हो तो ये गार्गल करें क्योंकि हमें बीमारी से बचना चाहिए। हाँ, ये गार्गिल जो है ना, ये हमें बीमारी से बचाएंगे। इससे जो है वो थ्रोट इन्फेक्शन वगैरह नहीं होगा। और सर्दियों में अक्सर साइनोसाइटिस, मतलब नोज़ वगैरह का बहना, ये सब इन्फेक्शन होते हैं। तो इस वजह से जो है वो थ्रोट में भी इन्फेक्शन चला जाता है, वो भी इन्फेक्टेड हो जाती है। तो अगर हम हर रात ये गार्गिल कर लिया करें ना, तो सर्दियों की मुख्तलिफ बीमारियों से बचा जा सकता है। ठीक है ना? हाँ। और बस गुड बाय करें। हाँ। ओके, That is गुड। goodbye. टेक केयर। टेक केयर, तू है। See you. टेक केयर, बाय बाय।